हजरत बिलाल हबशी रदी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर आए मेराज से वापस, तो मेरे मुस्तफा करीम ने फरमाया, बिलाल तू कौन सा अमल करता है, कौन सा अमल करता है कि मैंने जन्नत में तेरे चलने की आवाज सुनी है। तो हजरत बिलाल हबशी रदी अल्लाह ताला अन्हु रो पड़े, कहने लगे महबूबा मेरा कोई अमल आपकी आंखों से ओझल तो है नहीं हुजूर, बस एक मेरे अंदर है बात जो मैंने पक्की की हुई है। महबूब ने फरमाया वो क्या? अर्ज की या रसूल अल्लाह, मैं जब भी वुजू करता हूँ 2 रकअत नफल जरूर पढ़ता हूँ, 2 रकअत। और सुन ले हुजूर ने क्या फरमाया, फरमाया तेरे इन 2 रकअतों की बरकत से जो तू वुजू के साथ पढ़ता है, तू जमीन पे चलता है पर तेरे चलने की आवाज जन्नत में भी सुनाई देती है।